तो हेलो दोस्तों, आज मैं फिर लेकर आई हूँ आपके सामने वेज मोमो की रेसिपी। वेज मोमो के लिए मैंने सबसे पहले लिया है पत्ता गोभी मतलब कैबेज, ऑनियन और जिंजर डालने से टेस्ट में फ्लेवर आ जाता है गाइस। तो अब मैं इनको अच्छे से धो के कटिंग स्टार्ट कर देती हूँ। टमाटर है और चटनी के लिए टमाटर और मिर्ची लिया है। अब मैंने कैबेज को काटना स्टार्ट कर दिया है थोड़ा। कैबेज को मैंने थोड़ा मोटे काटा है क्योंकि इसको अभी मैं चॉपर की हेल्प से चॉपिंग करूँगी। प्याज लिया है मैंने, प्याज को कट कर रही हूँ। उसके बाद इसको अच्छे से धोकर इसको भी काटना है। प्याज को धोकर सफ़ा हैंड से आप इसे काटना है। ये है मेरे पास चॉपर गाइस, इसकी हेल्प से बहुत हेल्प हो जाती है। बिना इसके तो मैं मोमो बना ही नहीं पाती हूँ। इसको मैंने चॉपर में डाल दिया है कैबेज को और अच्छे से मिक्स करके अब देखो कितना बारीक बारीक निकलता है। ये देखिए कैबेज को कितना अच्छा बारीक से कट किया है चॉपर की हेल्प से। प्याज को भी ऐसे ही करना है, सबको एक बर्तन में रख देना है एक साथ। और जिंजर को भी नमक डाल दिया है स्वाद अनुसार और थोड़ा घी लिया है मैंने टेस्ट के लिए और तेल डाला है। हाथ सफ़ा तो होते ही है किचन में काम करते वक्त, उसे अच्छे से मैंने मिक्स कर दिया है। अब हाथ से मिक्स करना चाहिए। और ये ले रही हूँ मैं अब आटा। और दोस्तों, मैं आटे का मोमो खाती हूँ, मैदे का नहीं खाती हूँ। आई एम वेरी हेल्थ कॉन्शियस। तो इसके लिए मैंने सफ़ेद आटा लिया है, फॉर्चून का आटा था है। और देखिए मैं इसको अच्छे से गूंद रही हूँ, कितना अच्छा डो बना है। अब इसको थोड़ी देर रखने के बाद बेलना स्टार्ट कर दिया मैंने। कुछ इस तरह से छोटा छोटा बेलना है, ऐसा इतना छोटा पतला पतला। और मैं अब मोमो का फिलिंग करना स्टार्ट कर दिया मैंने। अब मैं स्टीमर में स्टीम कर दूँगी। अब मेरा मोमो कुछ इस तरह है। वाओ, सो डिलीशियस। स्टीम करके मोमो पक चुका है दोस्तों। अब मैं इसको प्लेट में डाल रही हूँ टेस्ट के लिए। सो गाइस, लाइक एंड सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा और शेयर भी कीजिएगा। और इसके बाद अब स्टार्ट है मुकबांग, तो आप सपोर्ट कीजिएगा मेरे मुकबांग चैनल को प्लीज़ गाइस। लाइक एंड सब्सक्राइब। हेलो गाइस, मेरा नाम है अलाइशा गुरु और आप लोगों को मेरे चैनल का नाम तो अलाइशा गुरु। सो आज के दिन मैं खाने वाली हूँ फिर से चिकन मोमोज और वो भी स्पाइसी चटनी के साथ। टेन टेन, ये देखिए। और यहाँ पे है गोभी। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, आपको पता ही होगा ना मेरी मम्मी मोमो बनाने में कितनी मेहनत करती है। तो प्लीज एक लाइक कर दो और सब्सक्राइब भी कर दो। चलो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट बाइट। बहुत टेस्टी है। प्लीज आप भी घर पे ट्राई करना।
चटनी में बहुत ज़्यादा मिर्ची है। बहुत टेस्टी है। गाइस बहुत मीठे हैं। टेस्टी भी और मीठी भी है। तीखा है गाइस। बहुत मीठी गाइस। ये लास्ट बाइट है। गाइस टेस्टी भी है और मिर्ची भी है। आप जरूर ट्राई करिए। So bye guys, हमारा वीडियो एंड होता है यहीं पे। So bye guys। प्लीज आप लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर देना। बाय बाय।